अस्सलाम वालेकुम। आज एक और लैपटॉप है 840G6। इसका ये प्रॉब्लम है, पोर्ट काम नहीं कर रही USB। ठीक है, चेक कराते हैं। ये देखें, ये वाली काम कर रही है और ये इधर शो भी हो गई है। ठीक है, और दूसरी वाली राइट साइड जो है वो काम नहीं कर रही। ये देखें, ये साइड काम नहीं कर रही, ना ही इधर कुछ शो हो रहा है। ठीक हो गया। ये फिर आपको चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है बोर्ड में। हाँ जी, बोर्ड खोल लिया है, इसको फिर देखते हैं कि किस साइड पे प्रॉब्लम है। एक मिनट पहले सरसरी जायज़ा ले लेते हैं कि आया कहाँ प्रॉब्लम है, या कोई चीज़ वाटर वगैरह या ऐसी चीज़। यहाँ पे बल्कि ये देखें, ये आपको नज़र आ रहा होगा लिक्विड। पहले इसको साफ़ करते हैं, फिर चेक करते हैं आया इसका प्रॉब्लम है या कोई और वजह है। ठीक है, फिर बताते हैं आपको। हाँ जी, साफ़ कर लिया है। ये जगह थी आपके सामने, लेकिन ये वाली पेन जो है ना, ये सोल्डर जंग के जैसे ख़राब हुआ पड़ा है। इसको दोबारा रीसोल्ड करना पड़ेगा। ये आपको नज़र आ रहा होगा थोड़ा, ये वाली पेन। ठीक हो गया, इसको बनाते हैं। ये वाली जो पेन है, ठीक है। जी, तो सोल्ड तो हो गया, साफ़ भी कर लिया। शॉर्टेज भी देख लेते हैं, कहीं शॉर्टेज वगैरह नहीं। ये कैपेसिटर भी शॉर्ट लग रहा है, इसको हटा के देखते हैं, फिर बताते हैं। शॉर्टेज जब भी मौजूद है, चेक करते हैं। ये भी ख़राब हो सकता है साथ। शॉर्टेज जब भी मौजूद है। ये साथ में 5 लेग IC खड़ा है, वो उतार के देखते हैं ज़रा। ये उतार के साफ़ करके फिर आपको चेक कराते हैं शॉर्टेज ख़त्म हुई या नहीं हुई।
हाँ जी, शॉर्टेज रिमूव हो गई है। इसको लगा के फिर आपको चेक कराते हैं। हाँ जी, ये लगा दिए हैं दोबारा। ये शॉर्टेज भी ख़त्म हो गई है। ठीक है, ये लग चुके हैं, ये देख सकते हैं आप। फिट करके फिर चेक कराते हैं आपको। शॉर्टेज कोई नहीं है। हाँ जी, तो ये वोल्ट आ गए हैं आपके सामने। ठीक हो गया, ये शॉर्टेज वगैरह भी दूर हो गई। ठीक हो गया, ये डिस्प्ले भी आ गया। वैसे फिट करके आपको चेक कराते हैं। ये देखें, ब्राइट स्क्रीन की फिट करते हैं। वैसे इधर फिट करके भी चेक कराते हैं। वैसे ठीक हो गया, काम कर रही है। फिटिंग के बाद भी चेक कराते हैं। हाँ जी, फिट कर दिया इसको। ठीक हो गया, अभी डिस्प्ले भी आ गया है। चेक कराते हैं आपको। ये वाली साइड काम नहीं कर रही थी। ओके, और ये इधर भी आ गया। ठीक हो गया, ठीक हो गया। ओके, और ये दूसरी साइड भी दोबारा चेक करें। ठीक हो गया दोनों साइडें, और ये इधर भी आ गया। ओके, डन।